You make me feel so. अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ राजा फयाज एंड यू आर वाचिंग माय चैनल मल्टी हाउस वीडियो। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अभी तक जितनी वीडियोस आप देख रहे हैं आपको पसंद आई होगी। तो इस कंप्यूटर हार्डवेयर एंड रिपेयरिंग की जो क्लासेस है, एक और क्लास के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और इसमें टॉपिक है एक्सटर्नल कार्ड का, यानी कि एक्सटर्नल हम कितने कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं और किस किस काम के लिए, किस किस मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलें देखते हैं। सबसे पहले मेरे पास है एक ये टीवी ट्यूनर कार्ड जो है बेसिकली कंप्यूटर में टीवी यूज़ करने के लिए बजरिए केबल या बजरिए एंटीना। अब आप सोच रहे होंगे यार हम तो डिवाइस इस्तेमाल करते हैं, नाम मेरे जहन से निकल गया, टीवी डिवाइस जो टीवी बॉक्स कहलाता है, टीवी डिवाइस डेनी वगैरह के, डेनी एक्सपोर्ट इस तरह की जो कंपनी है उनकी डिवाइस यूज़ करते हैं। सही है, वो डिवाइस भी बहुत अच्छी है, आप वो से भी इस्तेमाल करें, ये मना नहीं है। वो डिवाइस अपनी जगह बेहतर है और ये जो कार्ड है ये अपनी जगह बेहतर है। उस डिवाइस में ये फ़ायदा है कि अगर आपका सीपीयू ख़राब होता है आप टीवी देख सकते हैं। इसमें यह है कि अगर आपका सीपीयू ख़राब होता है तो आपका ये टीवी ये भी बंद है, लेकिन उसमें आप रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। इसमें अगर आपको कोई प्रोग्राम पसंद आता है तो आप उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, ये इसमें सबसे बड़ी खासियत है। क्योंकि आप सिस्टम में चला रहे हैं, सिस्टम में जब चला रहे हैं सॉफ्टवेयर के ज़रिए तो आप लाजमी बात है कोई भी चीज़ आप अपनी रिकॉर्ड कर सकते हैं, कोई भी शो, कोई भी प्रोग्राम। अगर आपका जो अगर आपका कोई चैनल है किसी प्रोग्राम के ऊपर या आपने कोई वेबसाइट बनाई हुई है तो ये चीज़ आपके लिए बहुत बेहतरीन है। टीवी ट्यूनर जो आपके लिए बहुत बेहतरीन है। अगर एक मिसाल देता हूँ छोटी सी, कि आप रेसलिंग के ऊपर काम कर रहे हैं, एक आपने वेबसाइट बनाई हुई है कि भाई आप उसमें अपलोड करना चाहते हैं, जैसे जैसे फ़ौरन आप अपलोड करें, तो ये ट्यूनर कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं आपने जो है जब टीवी पे रेसलिंग ऑन हुई, आपने रेसलिंग ऑन कर दी, रिकॉर्डिंग ऑन कर दी, साथ में रेसलिंग आप देखते रहें। जब वो रेसलिंग ख़त्म हुई, आपकी रिकॉर्डिंग ऑफ आपने रिकॉर्डिंग ऑफ की, उनके बीच में से जो एडवर्टाइजिंग है अगर आप काटना चाहें उसे काट दें, काटने के बाद उसे अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दें। तो ये सबसे फास्ट तरीका है मल्टी मीडिया की जो वेबसाइट और चैनल चलाने का। और ये ट्यूनर कार्ड कहाँ लगता है, ये ग्राफिक कार्ड की जगह में लगता है। जो आपका ये ग्राफिक कार्ड है AGB स्लॉट, यहाँ पर लगता है। उसके बाद एक मेरे पास ये और है, ये भी कुछ केबल ट्यूनर हैं, टीवी ट्यूनर भी दे सकते हैं, इनमें भी कुछ केबल वगैरह हैं, तो इनमें अलग अलग केबल भी लिए हैं। अच्छा, एक तो आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, दूसरा अगर आप अपना चैनल चलाना चाहते हैं तो ये उस काम भी आता है। ये आपने जो है केबल सप्लाई कर रहे हैं उस लिहाज से भी ये देखिए इसमें बहुत सारे फ़ायदे हैं। चीज़ एक है लेकिन फ़ायदे बहुत सारे हैं। अभी देखिए 4 पिन है, अब इसमें देखिए 4 पिन है। अब बंदा एक केबल 4 पिनों में तो लगाएगा नहीं, लाजमी बात है वो अलग अलग केबल लगाएगा। तो ये अलग अलग इसमें ऑप्शन दिए अलग अलग लगाने के लिए, तो ये जो है 4 केबलों को सपोर्ट कर रहे हैं। और थर्ड में मेरे पास ये एक VJ कार्ड है। तो VJ कार्ड जो है इसका एक ये AGB कार्ड है, क्योंकि इसमें आप लगा सकते हैं, आपने PCI स्लॉट में नहीं लगाना है। ये VJ कार्ड का स्लॉट ये ब्लैक में है, ग्रीन में है होता है या ब्लू में होता है, तो ये VJ कार्ड का स्लॉट है। इस तरीके का VJ कार्ड है, आप ये लगा के यहाँ पर जो है अपनी VJ केबल, सिस्टम की केबल या LCD में ये HDMI केबल लगा के आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी वीडियो को बेहतर देख सकते हैं। और इसमें जो है MBs होते हैं, हर कार्ड में, हर मदरबोर्ड में, हर चीज़ में, हर ऑप्शन में MBs होती है, मेमोरी होती है। मिसाल के तौर पर 512 MB का कार्ड, 256 MB का कार्ड, तो जितनी मेमोरी आपकी ज़्यादा होगी उतनी उसकी परफॉर्मेंस और ग्राफिक ज़्यादा बेहतर होगी। तो ये चीज़ें आपने लाजमी देख लेनी अगर आपको पता नहीं है तो।
एक स्लॉट मेरे पास ये है 3D AGB कार्ड, ये भी ग्राफिक कार्ड में 3D कार्ड आप से कहते हैं। तो ये तो खैर बहुत हल्का कार्ड है, इसमें आजकल की शायद ही चल रही हो। तो बहरहाल ये मैं सिर्फ आपको दिखाना था। तो आप मुझे 3D कार्ड लेना है, वो अच्छी ग्राफिक की लेनी है। 3D कार्ड कहाँ इस्तेमाल होता है, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर है, 3D बेस पे कोई काम करते हैं, 3D जो है आप पिक्चर्स बनाते हैं, 3D मूवी बनाते हैं, 3D एनिमेशन बनाते हैं, 3D गेम बनाते हैं, तो ये आपके लिए बहुत बेहतरीन चीज़ें आप परफॉर्मेंस के लिए। या एक और चीज़ है कि जो वीडियो गेम के जो शौकीन रखते हैं, 3D कार्ड उनके लिए भी बहुत बेस्ट है वीडियो गेम 3D गेम चलाने के लिए, 3D एनिमेशन गेम के लिए। तो ये 3D कार्ड जो है ये भी उस इसी स्लॉट में लगता है, AGB स्लॉट में। सॉरी। उसके बाद है मेरे पास साउंड कार्ड, ये देखें, मैंने लास्ट मदरबोर्ड की वीडियो में आपको बताया भी था कि ये जो साउंड कार्ड लगा हुआ है यहाँ पर बिल्टन का साउंड कार्ड है, या साउंड पिन है। अगर ये ख़राब हो जाए या अगर ये ना हो तो आप इस कार्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये कार्ड का लगाना ये पीछे स्लॉट में लगेगा, इन स्लॉट में जो वाइट स्लॉट हैं, इन स्लॉट में ये लगाए जाते हैं। तो आपका जो साउंड है वो इसमें इन हो जाता है। अब पीछे सॉरी, साउंड कार्ड जो है आप डायरेक्ट लगा के जो है इस्तेमाल नहीं करेंगे। जब आपने इसको यहाँ पर लगाना है तो आपने सिस्टम के अंदर देखना है कि इसका ड्राइवर हुआ है, कंप्लीट है या नहीं। अगर ड्राइवर नहीं है तो आप इसका ड्राइवर करें। ड्राइवर जब आप करेंगे तो ये आपकी स्लॉट ऑन हो जाएगी और काम करेगी। इसमें भी एमबी होते हैं, जितना हाई एमबी का आप लेंगे उतना ही साउंड इसका बेहतर होता है। इसके बाद मेरे पास एक और ये जो है एक्सप्रेस कार्ड है NVIDIA, ये भी स्पेशली गेम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये भी बेहतरीन कार्ड है, अगर आप गेम के शौकीन हैं तो जब ग्राफिक बेस पे काम करते हैं तो ये कार्ड आपके लिए बहुत बेहतरीन है, जो कि क्वाड। इसके बाद मेरे पास कुछ छोटे मोटे कार्ड हैं, ये देखें लेन केबल कार्ड, ये भी लेन केबल कार्ड है। यहाँ पर टेलीफोन कार्ड होता है, वायरलेस कार्ड होता है। ये सब जो है ये PCI स्लॉट में लगता है। वायरलेस कार्ड, अब वायरलेस कार्ड क्या होता है, आप लोग सोच रहे होंगे PC गेम का जो वायरलेस कार्ड है ये क्या होता है। जिन्हें नहीं पता वो सोच रहे होंगे, जिन्हें पता है तो बिल्कुल माशाल्लाह माहिर हैं। तो ये जो है अगर आपने राउटर लगाया हुआ है, नेट इस्तेमाल कर रहे हैं, केबल भी आप चाहते हैं कि मैं जो है अपना नेट मोबाइल में भी चलाऊँ और सिस्टम में भी चलाऊँ, तो आप बीच में राउटर लगाएंगे। राउटर जो है उसको वाईफाई में कन्वर्ट करता है, वाईफाई सिग्नल में, जिसके जरिए आप मोबाइल में चला सकते हैं। अगर वही जो है वाईफाई सिग्नल आप चाह रहे हैं कि अपने CPU में रिसीव करें, तो आपको ये कार्ड लगाना पड़ता है, वायरलेस कार्ड, या इसे वाईफाई रिसीवर भी कहते हैं, जो वाईफाई की सिग्नल रिसीव करता है, जिसके जरिए आप जो है राउटर से अपने PC में नेट चलाते हैं, नेट यूज़ करते हैं, या अपना PC टू PC शेयर कर सकते हैं डेटा। इस तरह लेन केबल अगर आपका बिल्टन लेन जो है ख़राब है, कोई बिल्टन लेन केबल आपका ख़राब है, तो आप जो है यहाँ से लेन केबल लगा सकते हैं। या आपका बिल्टन लेन केबल की मेमोरी कम है या कोई भी बिल्टन चीज़ कम हो, आपने बढ़ानी हो, तो आप लोड लगा के बढ़ा सकते हैं। ये सबसे मेन चीज़ है। और मेरे पास लास्ट में इसके बाद और भी है एक और मेरे पास TV ट्यूनर कार्ड है, TV और DVD, ये देखें, जिसमें आपको साथ में एक रिमोट भी नज़र आ रहा होगा, जिसे आप जो है अपने TV को PC में रिमोट के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं, चैनल वगैरह चेंज कर सकते हैं रिमोट के ज़रिए। इसमें आप DVD या CCTV कैमरा भी ऐड कर सकते हैं। ये देखें पिन आपको दिया हुआ है, साउंड भी इसमें दिया हुआ है। तो मुझे एक ही कार्ड में 3-4 चीज़ें ये में बिल्टन। उसके बाद फिर एक दफ़ा और लेन केबल है, ये देखें नज़दीक करके लेन केबल है, नज़दीक करके दिखाया। यहाँ पर आप केबल लगाएंगे और आपकी जो केबल की जो रनिंग है वो यहाँ लाइट के ज़रिए शो करेगा। ये भी PCI स्लॉट में लगाया जाता है।
उसके बाद फिर ये वायरलेस कार्ड है, ये देखें जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, जिसके ज़रिए आप पीसी में रिसीव करते हैं वायरलेस नेट को, वाईफाई नेट को। इसके बाद ये लास्ट में मेरे पास जो है गेमिंग साउंड कार्ड है। अब गेमिंग साउंड कार्ड, गेम के जो साउंड होते हैं वो कुछ हाई होते हैं, ज़्यादा होते हैं, तो ये कार्ड जो है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें देखें सारे जो इनके ऑप्शन थे गेमिंग कार्ड के अंदर, ये कुछ ऑप्शन थे, तो यहाँ से आप अपनी इंटरनल पीसी के भी पिन लगा सकते हैं स्पीकर के। तो ये क्लास थी एक्सटर्नल कार्ड की। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। और अब चलते हैं इनकी प्रैक्टिकली वीडियो की तरफ। मैं प्रैक्टिकली आपको इसकी वीडियो दिखाता हूँ कि ये किस तरह की होती है और कैसे इनको लगाया जाता है, कैसे ऐड किया जाता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जनाब इंटरनल कार्ड के लिए मेरे पास कुछ ख़ास कार्ड इस वक्त मौजूद नहीं है, तो यानी कि इंशाल्लाह अगर जैसे ही मेरे पास नेक्स्ट ये जो कार्ड इंटरनल कार्ड आते हैं तो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। सिर्फ एक कार्ड मेरे पास पड़ा हुआ है आपको दिखाने के लिए कि ये है PCI स्लॉट इस वक्त मौजूद है मेरे पास, जो इंटरनल में आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका ये स्लॉट कम हो, आपको ज़्यादा हार्डवेयर लगानी हो, तो ये उस काम आता है। इस आप साउंड कार्ड और लैन केबल भी इसी में लगा सकते हैं, सेम इसी तरह लगेगा। ये देखें इसमें एक बीच में कट है और सेम स्लॉट में भी एक कट है। तो आपने जो है इस तरह इसको बिठाना है। ये देखें ये बैठ गया। तो इस तरीके से जो बाकी हार्डवेयर है, साउंड कार्ड वगैरह या ग्राफिक कार्ड जो यहाँ पर लगता है, सेम बेसिक ही लगता है, तो इसमें वो मुश्किल नहीं है, इसमें भी सेम कट होगा। ये देखें ये रहा कट। तो उम्मीद करता हूँ आपको इंटरनल जो कार्ड हैं जो यूज़ किए जाते हैं उसके बारे में आपको बहुत कुछ पता चला होगा। तो आई होप कि आप लोग जो है लाइक करेंगे और शेयर करना ना भूलें। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ओके, अल्लाह हाफिज़।